अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ चिकन वेजिटेबल सैंडविच की रेसिपी लेके चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें क्या चाहिए, 3 किस्म की मैंने वेजिटेबल ले ली है, शिमला, गाजर और बंद गोभी। इनको मैंने कटर से ब्रीड काट लिया है। हाफ़ के जी मैंने बोनलेस से चिकन ले लिया है। इसको मैंने बॉयल कर लिया, काली मिर्च नमक डाल के इसको श्रेड कर लिया है। एक मैंने छोटी प्याज ले ली है, इसको मैंने चॉप कर लिया है। 3 मैंने हरी मिर्च ले ली, इसको मैंने चॉप कर लिया। 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला, 1 चम्मच ज़ीरा और 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। 2 चम्मच मैंने सोया सॉस, 2 चम्मच चिली सॉस, 2 चम्मच सिरका लिए। चलिए रेडी करते हैं इसे किस तरह बनाएंगे। पैन में ऑयल डाल दिए, इसको अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है और इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसको हल्का सा सौते कर लेना हमने। ये देखिए प्याज हमारा सौते हो चुका। अब इसमें हम हरी मिर्च ऐड करेंगे, इसको हल्का सा फ्राई करेंगे हम। और इसमें अब स्पाइसेस ऐड कर देंगे। स्पाइसेस डाल के हमने इसको हल्का सा फ्राई कर लेना है और इसमें अब श्रेड किया हुआ चिकन डाल देंगे हम। इसमें सॉसेस डाल देंगे और सबसे पहले हम इसमें गाजर डालेंगे, क्योंकि गाजर थोड़ी सी हार्ड होती है। सबसे पहले हम गाजर डालेंगे, बाद में शिमला और बाद में बंद गोभी डाल देंगे। सब्जियों को हमने ज़्यादा नहीं पकाना, हल्का सा हमने इनको फ्राई करना ताकि इसमें क्रंच रहे। ये देखिए रेडी हो चुका हमारा बैटर और हम सैंडविच रेडी करते हैं। सैंडविच के लिए हमने एग ले लेना है, इसको हमने बीट कर लेना है बीटर से। इसको अच्छी तरह हमने ब्रेड पे लगा लेना है। सभी ब्रेड को इस तरह लगा के अब हमने इसमें जो बैटर तैयार किया था वो लगाएंगे। मैं सैंडविच बेकर में बना रही हूँ, आप इसी तरह पैन में भी बना सकती हैं। हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है, तो अब ऊपर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और हम इसको बंद कर देंगे। देखिए कितना खूबसूरत कलर आया। आई होप आपको भी पसंद आएगा। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।